Hello children, this is your Sangeeta Kokash teacher and I welcome you all on my channel Kokash Kidzo. Today we are going to learn this new poem children. Name of this poem is The Sugar Plum Tree. What is name of this poem children? The Sugar Plum Tree. Now let me read this poem for all of you all. You have to listen carefully, okay? Have you ever heard of the sugar plum tree? It's a marvel of great renown. It blooms on the shore of the lollipop sea in the garden of Shut-Eye Town. The fruit that it bears is so wondrously sweet that the good little children have only to eat of that fruit to be happy next day. Poet Eugene Field. Eugene Field. Okay, now let me explain it to you all children. मैं आपको explain करूंगी, आपको ध्यान से सुनना है और समझना है. You have to understand, okay? Have you ever heard of the sugar plum tree? यहाँ पे poet बोल रहे हैं, क्या आपने कभी सुना है इस tree के बारे में जिसका नाम sugar plum tree है? Heard? आपने सुना है क्या? 'Tis a marvel of great renown. Now here, you can see this. What is it? Can anyone tell me? Yes, it is short form of it is. The two words IT it and IS is. It is. So here you can see this apostrophe on top. Upar dikh raha aapko? The apostrophe indicates that your IT ka I missing hai. Okay, so how you have to read it? You have to read it like one word, like this. Okay. You will not say it is, you will say this. This a marvel. Marvel, aashcharyajanak. Jo bahut hi aapko aashcharya mein dal de, jo bahut hi acha hai, bahut hi alag aur bahut hi amazing hai. Okay? Great renown. Ab yahan pe iska matlab kya hua? Renown ka matlab yash, matlab it is very popular or it is iski kirti bahut badi hai. Isko bahut log पसंद करते हैं, इसके बारे में जानते हैं. ओके, इट इज पॉपुलर. इट ब्लूम्स ऑन द शोर ऑफ द लॉलीपॉप सी. ब्लूम्स मतलब जो फलता फूलता है. ऑन द शोर, शोर समुंदर का किनारा. और यहाँ पे पोएट क्या बोल रहा है, वो समुंदर का नाम क्या है? द लॉलीपॉप सी. Children, you must have heard of this Marathi song. Asava sundar chocolate sa bangla. Exactly, bilkul vaise hi hai ye poem. Okay, ek sapno ki dunya hai, ek wonderful imagination wali dunya hai, jahan pe ye beautiful sa jhaad, ye sugar plum tree ugta hai. Okay, to ye kahan pe ugta hai? Lollipop sea ke baju mein. In the garden of Shut-Eye Town. Meena, what do you mean by Shut-Eye Town? Shut ka matlab hai band. Eye, aankh, band aankh. Matlab, aap koi sapne mein ho, sapno ki dunya ki baat ho rahi hai yahan pe. Jab Shut-Eye Town bolte hai, to ye actual mein koi dunya nahi hai, par ye sapne aur imagination ki dunya hai. Theek hai? Jahan pe sab sapne dekh rahe hai. The fruit that it bears is so wondrously sweet. Fruit that it bears, bears यहाँ पे bear का मतलब होता है जो उसके ऊपर आ रहा है, जो fruits उसके ऊपर उग रहे हैं, वो wondrously sweet है. Wondrously मतलब बहुत ही amazingly, बहुत ही मजेदार और बहुत ही कमाल का है और बहुत ज्यादा sweet है. Sweet fruits इस पे आते हैं, right? That the good little children have only to eat. तो क्या करना है, जो बच्चे हैं वो लोग सिर्फ इसको खा लेंगे ना, इसके झाड़ के जो फ्रूट्स है उसको खा लेंगे तो वो हर टाइम खुश ही रहेंगे, तभी भी खुश रहेंगे और उसके अगले दिन भी खुश रहेंगे. See the poet is saying here, of that fruit to be
हैप्पी नेक्स्ट डे, मतलब नेक्स्ट डे भी वो लोग हैप्पी रहेंगे अगर ये खाते हैं तो, राइट? इट्स अ वंडरफुल पोएम. अभी हम लोग देखते हैं नीचे क्या है. हियर वी हैव मीनिंग्स. ओके, सो लेट अस रीड इट फॉर वन टाइम. दिस इट इज मार्वल, अ वंडरफुल और अमेजिंग थिंग और पर्सन, रिनाउन. इफ समथिंग इज ऑफ ग्रेट रिनाउन, इट मीन्स इट इज फेमस. उसका यश है, उसकी कीर्ति है लोगों में, उसके बारे में लोग बहुत जानते हैं, पसंद करते हैं. इट इज नोन टू मेनी पीपल एज अ गुड थिंग, वंडरसली, वंडरफुल, अमेजिंगली, बहुत ही कमाल का, आश्चर्यजनक. नेक्स्ट, सो हियर वी हैव थिंग्स टू डू. चिल्ड्रन, आई विल शो यू दिस ऑन अनदर स्लाइड. हियर यू कैन सी दिस. लेट्स स्टार्ट विद दिस थिंग्स टू डू. राइट द नेम ऑफ द फॉलोइंग फ्रॉम द पोएम. नाउ हियर दे हैड गिवन ट्री, सी एंड टाउन. सो इनका नाम क्या दिया गया है पोएम में, दैट यू हैव टू सर्च एंड राइट फ्रॉम द पोएम. So I have written here for you. You can just see and read, okay? Sugar plum tree. Sugar plum tree. Lollipop sea. Lollipop sea. Shut eye town. Shut eye town. Okay, so children, next here we have number two. Answer the following questions. A. Where does the sugar plum tree bloom? Sugar plum tree कहाँ पे फलता फूलता है? The sugar plum tree blooms on the shores of the lollipop sea. Sugar plum tree उगता है कहाँ पर? कहाँ पे फलता फूलता है? समुद्र के किनारे पे. और वो समुद्र का नाम क्या है? Lollipop sea. Right? Next. Why is the town called Shut Eye Town? ये टाउन का नाम शट आई क्यों पड़ा? The town is called Shut Eye Town because the town can appear only as a dream in our sleep. ये टाउन का नाम शट आई इसलिए पड़ा क्योंकि ये टाउन हमारे सपने में अपियर्स, मतलब आता है, सिर्फ हमारे सपने में ही आता है, इसीलिए उसको शट आई टाउन बोला जाता है. Right? Now moving to the next one is C. What happens if you eat the fruit of the sugar plum tree? अगर आप sugar plum tree के झाड़ के फ्रूट को खाते हो तो क्या होता है? What happens if you eat the fruit of the sugar plum tree? You will be happy the next day. अगर आप sugar plum tree के फ्रूट को खाओगे तो आप अभी तो happy रहोगे और next day मतलब अगले दिन भी happy रहोगे, right? Now, this is very important, children. Okay, इसमें क्या पूछा गया है? इसको ये जो है क्वेश्चन आपके लिए है, स्पेशली फॉर यू. ओके, इट सेज यूजिंग योर इमेजिनेशन राइट अबाउट अदर वंडरफुल थिंग्स दैट यू मे फाइंड इन. मतलब ये आपको अपने सोच की ताकत, अपनी इमेजिनेशन की ताकत से यहाँ पे शट आई टाउन में और क्या क्या आप देख सकते हो वो लिखना है. लॉलीपॉप सी के बारे में भी लिखना है, ठीक है? तो आई हैव रिटन अकॉर्डिंग टू माई इमेजिनेशन, मैंने लिखा है. आप अपनी इमेजिनेशन के हिसाब से भी लिख सकते हो या तो ये भी लिख सकते हो, राइट? इन शट आई टाउन देयर मस्ट बी मैनी ब्यूटिफुल फेरीज फ्लाइंग हियर एंड देयर. शट आई टाउन में शायद बहुत सारे परियां यहाँ वहां उड़ती हुई नजर आती है. We might also find a liquid chocolate lake. मुझे ऐसा लगता है कि शटाई टाउन में एक लेक भी होगा जहां पे चॉकलेट बहती होगी, लिक्विड चॉकलेट, गीली चॉकलेट बह रही होती होगी, राइट? लॉलीपॉप सी. द लॉलीपॉप सी मस्ट बी फुल ऑफ लॉलीपॉप्स एंड गोल्डन बोट्स. मुझे ऐसा लगता है कि ये जो लॉलीपॉप सी है वहां पे बहुत सारे लॉलीपॉप्स होते होंगे, पूरा लॉलीपॉप का ही समुंदर होगा और उसमें सोने के बोट्स भी चलते होंगे जो बहुत चमक चमक चमकते होंगे, राइट?
now this is our last question, question number 4. It is write 4 to 5 lines about a real fruit tree that you like. अभी हम लोग इमेजिनेशन की दुनिया से बाहर आके एक ट्री जो आपको सच में पसंद है, रियल वर्ल्ड के जो ट्री है जो आपको पसंद है, उसके बारे में 3 to 4 लाइंस आपको लिखना है. अब मैंने लिखा है एप्पल ट्री के बारे में. अ रियल फ्रूट ट्री दैट आई लाइक इज द एप्पल ट्री. ओके, इट इज द एप्पल ट्री विच आई लाइक. दिस ट्री हैज लवली ग्रीन लीव्स थ्रू आउट द ईयर. इस झाड़ में प्यारे प्यारे ग्रीन कलर के लीव्स पूरे साल भर रहते हैं. इट गिव्स प्लेंटी ऑफ शेड एंड लवली एप्पल्स टू. ये जो झाड़ है वो हमें बहुत सारा छाया देता है और हमें प्यारे प्यारे फ्रूट्स भी देता है एप्पल खाने के लिए. ओके, आई होप यू ऑल अंडरस्टूड चिल्ड्रन. थैंक्स फॉर वॉचिंग. प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल.